What's up, guys? Welcome back to Rahul Vlogs. It's Republic Day. Happy Republic Day to all of you guys. तो मैं thank you बोलना चाहूँगा उन सब लोग को जो लोग ने मुझे Republic Day ride के लिए invite किया. Almost 15 से 20 group थे जो लोग ने invite किया. आज बहुत सारे GS310, GSIR, G310 सॉरी, मतलब मैं शॉक हो गया हूँ. इतने सारे BMW बाइक्स है. शायद इनका कुछ इवेंट है आज जिसके लिए लोग जा रहे हैं इतने सारे. मैट ब्लैक डोमिनार, वाव. अपना अभिजीत पीछे है. टुडे इज अ वेरी वेरी इंजॉयबल डे. आज बहुत एंजॉय करना है. दिस इज द 2021st राइड. हियर आर द बाइक्स. मैंने दिनों बाद में ब्लॉगिंग वगैरह कोशिश कर रहा हूँ. एंड दिस इज अभिजीत. राइडिंग पॉइंट्स मैंने बताया था. बहुत लोगों ने मुझे पूछा कि कहाँ किसको बेचा. तो देखो यार, ये देखो, ये द न्यू राइडिंग पॉइंट्स. तन्मय इंट्रोडक्शन. राम इज एक्चुअली विद द KTM गाइस. ही इज गोइंग फॉर द 790 टेस्ट राइड. आई थिंक अजिंक के इज ऑल्सो गोइंग फॉर दैट. ट्राई कर रहा है वीडियो बनाने का. कोशिश चालू है मेरा. एंड ये टारमैक है. मैं 21 और घूम के जाके ये लिया मैंने. इसमें आप देख सकते हैं कि स्लाइडर को स्पेस है, लेकिन मैंने लिया नहीं है, लाया नहीं है. इसमें करना वो इम्पॉसिबल है. उठाओ impressions. The moment I sat on the bike, I can see how tall is the bike. So the first point is the height of the bike. It's very very tall. Note, I was wearing army boots. My height is about 5.8 and I was still almost tiptoeing on the bike. Bike is very very light in nature. I mean, you can just literally flick the bike from right to left, from front back, whatever you want to do, you can just simply. Note, this was a test bike. Don't criticize me on this. 3-digit speeds on that off-road, whatever that track was given, I was actually doing 3-digit speed just to see whether how badly the bike can take. 80 to 90 people might have taken test rides before me. No sign of breaking of any part. The bike was just as it is, as it was brought from Pune. Pune se kaun chala ke laya ye to bataya nahi maine. Pune se Canada Lewis us bike ko chala ke laya. What's up guys? So 390 adventure ka test ride lene aaya tha. And whom I found? Hello everyone. Apre, she is Canada Lewis. She has done that Australia ride on the Dominator. Achha, how you felt about the 390 adventure and 780? Oh, it's brilliant. I rode it today morning from Pune to here. Oh. Super light, super fun. Oh yes. Super powerful. And 790, what is your opinion on that? The Duke 790. Yeah, Duke 790. Even more powerful than the 390. But yeah, I love the braking and the handling. Oh my god, I've got bonkers. I own the 2019 Dominar. Now this is a very important point guys, because 3.6 lakhs on road and with 0-5 years insurance, I think it might be about 3.7 or 3.8. It's packed with electronics. And I was very fortunate enough that I went for the launch of the bike. In that, I actually figured out how to use all the traction control and ABS and all that, how to turn it off, turn it on. I was actually playing with all the necessary information on the bike. And that helped me out when I went for the test ride. I actually used all that stuff. I turned off traction control, then I turned off ABS, then I turned on ABS, then cornering ABS, what it is, everything I tried. And trust me on this guys, I was doing 3 digits and I hit the brakes as hard as possible.
the bike was literally breaking like this. It was like this. Dominar का बताता हूँ, Dominar ऐसे से हिलती तो है थोड़ी सी, तो वो तो नहीं हिली, बिल्कुल नहीं हिली. एंड सेकेंडली टायर्स तो वो तो बात ही करने का, मतलब 390 इज देयर मेटजेलर, द कंपनी मेटजेलर इज मेन गॉड लेवल टायर्स, वो लेवल के टायर्स है उसके ऊपर, प्लस एलॉयज. नाउ वन थिंग दैट आई कैन एश्योर यू दैट दीज एलॉयज आर नॉट द सेम एलॉयज दैट एनी बडी इज थिंकिंग. अजिंक्य भाई का वीडियो देखा आपने, अभी वो आया रहेगा, मेरे पहले ही उनका वीडियो आया रहेगा, वो देखो जाके, उन्होंने तो गाड़ी कहाँ उड़ाई है, मैंने तो उससे बदतर उड़ाई है, मतलब लिटरली डाला है मैंने इसको कैसे कैसे. एंड एलॉयज में नो साइन ऑफ स्ट्रेस. सो बिफोर दिस सेकेंड पॉइंट मैंने क्या बोला था, 90 लोगों ने मेरे पहले गाड़ी चलाई थी. एक्साइटमेंट देख के हमको समझ में आ रहा ही होगा कि हाउ मच आई लव द KTM 390. येस, लॉट ऑफ पीपल मैसेज मी रिगार्डिंग वॉट काइंड ऑफ वीडियोज आई कैन मेक ऑन दिस बाइक, एंड येस द वीडियोज विल कम. आई एम एक्चुअली वेटिंग फॉर द डिलीवरी ऑफ राज, मतलब राज की गाड़ी के बाइक का डिलीवरी के लिए वेट कर रहा हूँ मैं. To be very honest, this bike is almost very close to a very good adventure bike. Now you can compare any bike you want, but if you even compare it in the segment where it is now, this bike is very, very ahead of the game. And I don't know how any other brand is going to cope up with these guys, because they have just got bonkers. All you need is the fork sleeve that I make. आपको बस उसको लगाना है ताकि आप ऑयल सील बचा सको. यू आर रेडी टू गो, यू जस्ट टेक द बाइक एंड दिस इज पॉसिबली द बेस्ट एडवेंचर टूरिंग मोटरसाइकिल करेंटली इन इंडिया. आई मीन आई सॉ अ लॉट ऑफ सुपर बाइकर्स लाइंड अप लुकिंग वेरी कीन जस्ट टू गेट द बाइक, जस्ट टू गेट अ टेस्ट राइड. एंड आई थिंक माइट मोस्ट पीपल आई मेट दे वर एक्चुअली बुकिंग द बाइक, 3 से 4 जनों तो बुक कर दी थी बाइक. एनी विच वेज गाइज, इफ यू एंजॉयड दिस वीडियो एनी हाउ, आई एम श्योर यू एंजॉयड दिस वीडियो. मैं ज़्यादा तो आपको फुटेज दिखा नहीं पाया, मैं सेना वेना ऑन नहीं करता ना, मैं ज़्यादा गाड़ी चलाने में ज़्यादा इंटरेस्ट लेता हूँ मैं, तो वो सब चीज़ों में तो मैं नहीं कर पाया. बट अजिंक्य भाई ने बहुत अच्छी तरह से चलाया है, तो उनका वीडियो ज़रूर देखना जब आपको गाड़ी का टेस्ट राइड पूरी तरह से देखना है. फर्स्ट इंप्रेशंस जो है ये मैंने आपको बता दिया है. सो इफ यू एंजॉयड दिस वीडियो मेक श्योर यू गिव अ लाइक, बिकॉज दैट हेल्प्स अस आउट टू कम इनटू द रिकमेंडेशन सेक्शन. यू कैन डेफिनेटली चेक आउट एट द एंड ऑफ द वीडियो, देयर आर लॉट ऑफ एक्सेसरीज दैट कमिंग आउट. एंड इफ यू आर न्यू टू माय चैनल यू शुड सब्सक्राइब टू मी.